आएगा तो हमको बता देगा कि ये अर्थक्वेक आ गया है। तो जैसा कि मैं आपको ये बताता हूँ, ये कार्डबोर्ड बॉक्स है, ये अर्थ की तरह एक्ट कर रहा है, क्योंकि जब हम अर्थ को जब शेक करेंगे तब अर्थक्वेक आएगा। तो ये हमको बताएगा कि जब हम लोग इसको पुश करेंगे तो इसका जो पेंडुलम है वो सेफ्टी पिन में टच होगा, जो कि एक गुड कंडक्टर की तरह वर्क कर रहा है। तो फिर ये हमको बता देगा कि अर्थक्वेक आ गया है। आप प्रिकॉशन क्या होते हैं कि हम उससे कैसे बच सकते हैं जब अर्थक्वेक आएगा। तो फिर वो कार में अगर आप बैठे रहें, आप कार चला रहे हैं, तो कार को उसी समय रोक कर सीट बेल्ट लगा लें, जिससे कि कार पलटे तो आपको कोई हार्म ना हो। और फिर सेकंड थिंग, जब आप बेड पर बैठे हो तो आप पिलो को अपने सर पर रख के मेज के नीचे बैठ जाएं और या किसी भारी चीज के नीचे बैठ जाए, जिससे कि जो बॉल गिरे आपके ऊपर वो उससे आप बहुत अच्छा।